कैट्स को पानी से नफरत क्यों होती है? बिल्लियां कुदरती तौर पर खुश्की पर रहने वाली जानवर हैं और पानी उनके जिस्म के लिए कुदरती तौर पर गैर आरामदेह होता है क्योंकि उनका जिस्म पानी में तैरने के लिए डिजाइन नहीं हुआ। हमें गूज बम्प्स क्यों आते हैं? ये हमारे जिस्म का एक कुदरती अमल है जो हमें सर्दी या किसी खौफ के वक्त होता है, जब हमारे जिस्म के बाल खड़े हो जाते हैं ताकि जिस्म को ज्यादा गर्मी से बचाया जा सके या हमले से बचने की तैयारी की जा सके। क्या आपने कभी सोचा है कि खाना खाने के बाद हमें नींद क्यों आती है? ये इसलिए होता है क्योंकि खाना खाने के बाद हमारा जिस्म अपनी तमाम तर एनर्जी डाइजेस्टिव सिस्टम पर लगा देता है और उसका असर आपके दिमाग पर भी होता है। इस दौरान आपके खून का बहाव मैदे में बढ़ता है और इसी की वजह से आपको थकावट महसूस होती है।